सो ये प्योर चार्ज एंड 1IX हेयरिंग एड है। आज हम सीखेंगे वॉल्यूम कंट्रोल कैसे करते हैं। तो आपको यहाँ पे दो बटन दिखाई दे रहे हैं, एक नीचे की तरफ है और एक ऊपर की तरफ है। नीचे वाला बटन सिंगल टैप करेंगे वॉल्यूम डिक्रीज हो जाएगी, कम हो जाएगी। ऊपर वाले बटन को सिंगल टैप करेंगे, एक बार दबाएंगे तो वॉल्यूम बढ़ जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो ऊपर वाला बटन आपको हेल्प करता है वॉल्यूम को इंक्रीज करने में, नीचे वाला आपको हेल्प करता है वॉल्यूम को डिक्रीज करने में। थैंक यू।